हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल द इंफॉर्मेटिव हब। आज हम लोग बात करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो पेपर हुआ था जूनियर असिस्टेंट का, उसका रिज़ल्ट आउट हो गया है और टाइपिंग टेस्ट की डेट भी आ गई है। चलिए देखते हैं कैसे रिज़ल्ट निकालेंगे और उसके बाद टाइपिंग डेट की जो एडमिट कार्ड आई है उसको कैसे डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले प्लीज़ अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि जॉब से रिलेटेड कोई भी जानकारी आप तक पहुंच पाए। तो हम लोग गूगल पे जाएंगे, गूगल पे लिखेंगे SCJCA रिज़ल्ट। SC मतलब सुप्रीम कोर्ट और जूनियर कोर्ट असिस्टेंट रिज़ल्ट के बारे में बात कर रहे हैं तो उसका शॉर्ट फॉर्म लिख देंगे। उसके बाद पहली जो वेबसाइट है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की, उस पर हम लोग क्लिक करेंगे तो ऐसा कोई पेज खुलेगा, होम पेज खुल जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का। तो हम लोग को देखना है सबसे पहले लिस्ट में हम लोग जाएंगे, लिस्ट में जाएंगे और उसके बाद हम लोग देखेंगे लिंक जो ये एडमिट कार्ड आया है, कॉल लेटर आया है आप लोग का, उसका लिंक जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग सेकंड नंबर वाले को ट्राई करेंगे। सेकंड ट्राई क्या क्लिक करेंगे, डाउनलोड करने के लिए आएगा, डाउनलोड कर लेंगे PDF आप। उसके बाद PDF व्यू करेंगे तो ऐसे आ जाएगा, आपका नाम आ जाएगा, इधर एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा, रोल नंबर आ जाएगा और नेम आ जाएगा। टोटल 98 पेज का है ये, आप ट्राई कर लीजिएगा। ये 98 पेज का है। अब हम लोग एडमिट कार्ड के बारे में देखते हैं, बैक जाते हैं और अब आप जाएंगे तीसरे नंबर में। ये पहले हम लोग गए थे इसमें, अब आप जाएंगे तीसरे नंबर पे, इसमें जाएंगे, क्लिक करेंगे इसमें, फिर डाउनलोड करना पड़ेगा तो आप डाउनलोड करेंगे। उसके बाद लिखा है लिंक टू डाउनलोड एडमिट कार्ड फॉर टाइपिंग स्पीड टेस्ट ऑन कंप्यूटर फॉर द एक्स कैडर पोस्ट ऑफ कोर्ट असिस्टेंट जूनियर ट्रांसलेटर शेड्यूल टू बी हेल्ड ऑन 25/3/2023। सैटरडे को ये पेपर होने वाला है। ये लिंक दिया है इसने एक, इसमें क्लिक करने बोल रहा है, अपन क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो उसके बाद ऐसा एक पेज खुलेगा। आप इसको जूम नहीं कर पा रहे हैं, मैं जूम नहीं कर पाऊँगा, तो आप ट्राई करिए समझने के लिए। इसमें से कोई भी एक चीज़ कहिए, इसमें लिखा हुआ है आप देखिए रेड कलर से कि एंटर एनी 2 ऑफ द फॉलोइंग फील्ड। तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपको डेट ऑफ बर्थ पता है अपनी जो आप डाल रखे थे पहले, तो आप डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए और नहीं तो फिर email ID, और उसके बाद सबमिट का ऑप्शन है, ये सबमिट का ऑप्शन है, इसमें सबमिट कर दीजिए तो आपको पता चल जाएगा। 25 तारीख को पेपर है आपका, टाइपिंग टेस्ट है, मतलब पेपर तो हो ही गया था, रिज़ल्ट आ गया, अब टाइपिंग टेस्ट है, पेपर दीजिए। ऑल द बेस्ट सभी को। प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगे आपको, मतलब पसंद आया हो, तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए।